सावधान, ये वीडियो देखने के बाद आपकी हंसी की ब्रेक फेल हो सकती है। सुबह की प्रार्थना हो रही थी। सब बच्चे लाइन में सीधे खड़े और गोलू भाई आंखें बंद करके कुछ बड़बड़ा रहे थे। टीचर ने पास जाकर ध्यान से सुना। गोलू बोल रहा था, हे भगवान, आज मैथ्स की मैडम की तबीयत खराब कर दो। अगर ज्यादा टाइम हो तो प्रिंसिपल को भी हल्का बुखार दे दो। टीचर ने झटका दिया। गोलू, ये कैसी प्रार्थना? गोलू बोला, मैम, मैं बस अपने और क्लास के बच्चों की भलाई के लिए ऊपर कनेक्शन जोड़ रहा था। अगले दिन सच में मैथ्स मैडम छुट्टी पर थीं। बच्चे बोले, गोलू तू तो तांत्रिक निकला। गोलू बोला, तांत्रिक नहीं भाई, स्पेशल नेटवर्क प्लान है ऊपर वाले से मेरा। उस दिन प्रार्थना के बाद सबने गोलू से अपनी अपनी विश मांगनी शुरू कर दी। कोई बोला, गोलू भाई, मेरी मम्मी टिफिन में छोले भटूरे दे दे। दूसरा बोला, गोलू तू बोल दे, मैडम होमवर्क भूल जाएं। गोलू बोला, कुछ ऐसा जिसे सुनने के बाद आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। लेकिन उसे सुनने से पहले अगर तुमने 3 सेकंड के अंदर इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो कल सुबह तुम्हें कहीं से पैसे मिलेंगे। 3, 2, 1